अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर जी। सर आपका नाम? मेरा नाम वसीम हटक है और बेसिकली मेरा करकसूर ताल्लुक से मैं इधर स्टेशन हाउस इंचार्ज हूँ। ठीक है जी भाईजान जी। आप। जी, मेरा नाम तैमूर है, मैं सवाबी से हूँ। ठीक है। मेरा नाम फरहान है, मैं स्वाबी से। ठीक है। अच्छा यहाँ जो एक तबाही हुई, जी तमाम घर बह गए, जी लोगों के नुकसान हुए, लोगों की जानें चली गईं। जी। आप किस दिन इधर पहुँचे और फिर किस तरह आपने रेस्क्यू ऑपरेशन किया? कितने लोगों को आपने रेस्क्यू? उधर स्कूल के बच्चे फंसे हुए थे। 120 150 तक बच्चे फंसे हुए थे। फर्स्ट ऑपरेशन हमने उधर से कलेल से एक टीम ने स्टार्ट किया। वो बच्चे हमने सारे जो है ना रेस्क्यू किए। हुँ, वो स्कूल में फंसे हुए थे। उधर कलेल एरिया आपको शायद ना मालूम ना हो, ये लोकल लोगों को मालूम होगा, वो हिली एरिया है। हुँ, तो उधर ज़्यादा नुकसान का खदशा होता है। तो हुँ। सबसे पहले ऑपरेशन हमने उधर उधर से शुरू किया। बाकी फिर हमारी टीमें हमने मुख्तलिफ जगह जिधर जिधर से भी मतलब वो हमें काले मौसूल होना शुरू हो गई, तो हमने मुख्तलिफ जगहों पे अपनी टीमें डिप्लॉय की। अच्छा जी मुख्तलिफ़ टीम्स यहाँ पे काम कर रही हैं। जी जी। आप बताएँ कि आपने अपने हाथों से कितने लोगों की डेड बॉडीज़ को, किसी के बेटे को, किसी के भाई को, किसी की बहन को, कितने प्यारों को उठाया है और आपके क्या जज़्बात थे? सर जज्बात तो मैं बयान नहीं कर सकता। बाकी हमने 125 के करीब डेड बॉडीज़ रिकवर की है। 125 के करीब डेड बॉडीज़। इसी तरह कुछ लोगों के मुख्तलिफ किस्म के और जिस्म के पार्ट्स भी नहीं थे। कुछ लोग हमें आधे भी मिले। एक जगह पे हमें एक डेड बॉडी मिले। सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हमें उधर हुई कि एक औरत थी, उसकी गोद में बच्चा भी था। दोनों जो है ना वो कदर नगर के इलाके में वो दोनों हो जो अच्छा, रिसीव हुए, उस औरत वो मत मिस जज्बात मैं मिस बयान नहीं कर सकता। एक औरत थी औरत और की गोद में बच्चा भी इसी तरह उसने मतलब पकड़ा हुआ था। वो बच्चा भी दोनों की डेड बॉडी। दोनों डेड डेड बॉडी थी। वो तकलीफ दे माँ थी, मनाजिर थे। माँ ने अपना छोटा-सा बच्चा उसको नहीं छोड़ा उसको नहीं और छोड़ा था। वो तकलीफ दे मनाजिर थे, वो मैं बयान नहीं कर सकता। वो ज़्यादा तकलीफ हमें माँ और बच्चे को हमने उठाया। अपने हाथों से आपने फिर वो उस माँ से बच्चा लिया और उनकी तदफीन की, ये सारा सारे किया। लड़के हमारे उधर रोने लगे थे। जो जिसने भी वो मंजर देखा, जो लोग भी पब्लिक भी थी, वो उन्होंने भी देखा, सब रो रहे थे फिर। सब रो रहे थे। बिल्कुल। और इस तरह की डेड बॉडीज भी हमें रिसीव हुई, जो जिनका जिस्म का आधा पार्ट्स मिला है, आधा नहीं मिला अभी तक। अच्छा हाथ ये भी नहीं थे, किसी के पाँव नहीं थे, किसी के पाँव हाथ कट गए थे। आपको खुद मालूम ही बिशुणई रहे, वो हिल एरिया है। इधर से जो लोग मतलब सैलाब जब शुरू हुआ है ना इधर से, तो डेड बॉडीज इधर के लोग हमें उधर मिले, बलोहान दूसरे एरिया में मिले। अच्छा देखें, तकलीफ़ का मंज़र ये है, ये वो तकलीफ़ है जो बयान नहीं की जा कितने लोग हैं, आपने कहा कि किसी का एक टुकड़ा मिलता था, किसी का नहीं मिलता था जी जी। और अभी कितने लोग मिसिंग हैं? किस तरह आप उनको तलाश कर रहे हैं? इसमें हसनैन भाई, इसमें मुख्तलिफ राय है। कुछ लोग कहते हैं कि हमारे घर के मतलब 15 अफराद मिसिंग्स थे, उसमें से 12 मिले, 3 नहीं मिले। तो हम सारी फिगर जमा करें, तकरीबन इधर से लोग कह रहे हैं कि मिसिंग है। मुख्तलिफ राय है, किसी कोई कह रहा है 50 है, कोई। हाँ, हम भी अपनी कोशिश कर रहे हैं, सर्चिंग कर रहे हैं जितनी भी हमें मतलब रिसीव हो रही है। सुबह भी हमने 3 निकाले। आज पाँचवा दिन है। आज 3 निकाले, कल हमने 7 निकाली थी और उससे पहले दिन 18 निकाले हैं तकरीबन। अच्छा आज आज तीसरे दिन। आज भी 3 डेड आज बॉडीज़। आज आज सुबह हमने एक छोटे बच्चे को निकाला है, पीर बाबा के इलाके में, बलोहान। अच्छा। उधर छोटा बच्चा मिला है हमें, तकरीबन 8 साल का था। 5 आज 2 डेड बॉडीज़ इधर फीमेल की मिली है। अच्छा अभी वो आप एक हॉस्पिटल का वाक़या बता रहे थे कि हॉस्पिटल में जब हम गए डेड बॉडीज़ को लेके। हाँ, हॉस्पिटल में एक वाक़या इस तरह है ना कि अभी हमने एक दूसरे दिन ऑपरेशन के दूसरे दिन एक औरत को उठाया है, तो वो इंतहाई बुरी हालत में है। ना अभी भी उसकी पहचान नहीं हो रही है और हॉस्पिटल में पड़ी हुई है। कोई उसका वो वारिस नहीं है। आप ये बता रहे थे उसका फेस डैमेज है, बिल्कुल पहचान से वो क्या कहते हैं, स्वेलिंग की है उसने। अच्छा मुझे जी, जी। क्योंकि इससे पहले मेरी इनसे बातचीत हो रही थी, तो ये कहते हैं कि एक मंज़र ऐसा था कि जब हॉस्पिटल में कोई बच्चा आता था, बच्चे के वो मैं पूछ रहा हूँ कि जो आप कह रहे थे कोई बच्चा आता है। हाँ। एक वाक़या इस तरह है कि एक बंदा कल हमारे पास आया है उधर स्टेशन में। वो कहता है कि मेरा एक बच्चा 5 साल का 4 साल का बच्ची गुम हुई है। वो इस तरह कह रहा था कि अगर कोई दूसरी बॉडी भी हो आपके पास, तो वो मुझे दे दो ताकि मैं उसको दफ़न करूँ अपने हाथों से, मेरे दिल को सुकून हो जाए।
ये मैं बहुत मैं इस सब तरह हाँ, खुद तकलीफ को है। तसल्ली दूं तसल्ली दो कि और घर मैंने वालों को भी तसल्ली दो कि मैं उसकी माँ और जो रिश्तेदार है जो भी मतलब वो छोटी बच्ची के लिए परेशान है, वो कहते हैं कि मैं उनके सामने उनको दफन करूं, किसी और की बच्ची भी हो, कोई और डेड बॉडी हो लेकिन बच्ची की हो, मैं उसको दफन करूं, मुझे भी सुकून आए, घर वालों को भी सुकून मिले। ठीक है। आज 5वां दिन है गुम हुई आज है। 5वां दिन है बिल्कुल। और ये खुद को बाप तसल्ली देने की कोशिश कर रहा है कि मैं खुद को तसल्ली दे सकूं, मैं घर वालों को तसल्ली दे सकूं कि डेड बॉडी मिल गई है, दफन कर दिया है। और वो आके इनको कह रहा है, अलग होकर इनको कह रहा है कि किसी की भी है तो मुझे दे दे। बस मैंने खुद को और अपने घर वालों को बताना कि डेड बॉडी मिल गई है। बाकी रेस्क्यू एहलकारों से भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। तकलीफ है, यहाँ क़यामत है। इन हाथों ने बहुत से लोगों की डेड बॉडीज निकाली 2 दिनों में, क्या जज्बात है? बस जज्बात तो ऐसे हैं कि बयान नहीं कर सकते, क्योंकि हम कहते हैं कि क्या ऐसा करे कि इन लोगों का मदावा हो सके, लेकिन बस तकलीफ़ है। और ये ऐसा मंज़र है कि इधर के जो लोग हैं इलाके के, वो खुद भी ये बता रहे हैं कि इन 50-100 सालों में अपनी ज़िंदगी में हमने अभी कैसे बिल्कुल हमने जो है ना वो ऐसा मंज़र नहीं देखा। तो हम भी लगे हुए हैं मुख्तलिफ़ कंडीशन में। आज तो 5वां दिन है, अभी जो डेड बॉडी मिल रही है तो इसकी कंडीशन ऐसी है कि मतलब बंदा पहचान भी नहीं सकता। तो मंज़र बहुत अजीब है, बस लगे हुए हैं लपक। अभी जो डेड बॉडीज मिल रही हैं, मलबों के नीचे से मिल रही हैं या वो सैलाब के साथ बह गई हैं या बिल्कुल मट्टी के नीचे से मिल रही हैं, कहाँ से मिल रही हैं? मिट्टी के नीचे भी मिल रही है और इधर सड़क के किनारे और 3-4-5 दरख्तों में भी किलोमीटर मिल रहे हैं। दरख्तों में बहुत ख़राब हालत, ना भी मुश्किल है। बस हम लेके जाते हैं उधर डॉक्टर साहब, हॉस्पिटल में। क्योंकि पहचानना मुश्किल है, जी जी कोई डेड बॉडी आपको मिलती है जी जी। तो वो आपको तो नहीं पता होता कि किसकी डेड बॉडी है, वो तो इस वो तरह ना किसके वो हवाले करते हैं या वो किस तरह उस तस्वीर होती है, क्या होता है? सर वो तो हॉस्पिटल हम शिफ्ट कर देते हैं, हॉस्पिटल में उसका वो गस्ल वगैरह सारा सब कुछ हॉस्पिटल की इंतज़ामिया भी करते हैं, हमारे रेस्क्यू कार भी उधर मौजूद होते हैं। बाकी फिर लोग अपने अपने प्यारों के जिद ऐसे ऐसे घर हैं हसनैन भाई, मैं आपको क्या बताऊं कि उसकी पूरी की पूरी फैमिली चली गई है। 18-18 20-20 बंदे, उनकी पूरी कोई भी उनका घर का वारिस नहीं है। अच्छा तो उनको किस तरह अच्छा, मुझे मुझे इससे पहले एक रेस्क्यू एहलकार से बात हुई, तो वो कहते हैं कि जब कोई डेड बॉडी मिलती है जी जी और वो जब हॉस्पिटल लेके जाते हैं, कोई 10-15 लोग उठते हैं और उठ के देखते हैं कि मेरा बेटा तो नहीं, कोई दूसरा देखता है कोई मेरा भाई तो नहीं। इसी तरह ये तकलीफ का मंजर है हस्पतालों में और यहाँ क़यामत का मंजर है। और ये वो हीरोज़ हैं जो 3 दिन हो गए हैं यहाँ दिन रात काम कर रहे हैं। ये 5 दिन 5 दिन हो गए हैं और ये रात भी यहाँ गुजारते हैं, दिन भी यहाँ गुजारते हैं। इन लोगों को सलाम जो हिम्मत के साथ, बहादुरी के साथ यहाँ मौजूद हैं, यहाँ लोगों को रेस्क्यू करने की कोशिश कर रहे हैं। सर मैं आपको एक लास्ट बात बताऊं, ये जो फाउंडेशन वाले आ रहे हैं, जो भी लोग इमदाद भेज रहे हैं, आपके चैनल की तवज्जो से मैं ये कह रहा हूं कि हर किसी को बुनेर के, चाहे वो बुनेर के अवाम हो, जो भी हो, कि मैं चाहता हूं कि ये हर जो भी चीज़ बाहर से लोग इमदाद के तौर पे भेजते हैं या कोई खाने पीने की चीज़, मतलब जो भी मतलब वो लोग मदद कर रहे हैं, ऐसा है कि जो मैं चाहता हूँ उनको रिसीव हो। उन तक पहुँचाया रास्तों जाए। में रास्तों में अक्सर लोग ले लेते हैं, हाँ, ऊपर जो बिल्कुल हमने बिल्कुल हम दे रहे जी हैं। जी अच्छा बिल्कुल हमने ये देखा है हाँ। कि मुख्तलिफ जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ठीक अच्छा काम कर रही हैं।